So you people better get to work. जितने efforts डाल सकते हो उतने efforts डालो. Show your enthusiasm and win it. Not this one, of course. Win the new one. एक पूरा नया आएगा आपके पास में. So hey guys, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to a new video. आज की वीडियो थोड़ी सी छोटी होगी बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि आज के वीडियो में हम एक अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एंड आई एम गोना अनाउंस माय फर्स्ट गिव अवे. अब ये जो गिव अवे होगा दिस इज़ अ गिव अवे फॉर 500 सब्सक्राइबर्स जो मुझे पहले ही करना था बट मैं ट्रैवल कर रहा था एंड आने के बाद में बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी मेरे पास कंटेंट रेडी था सो उसकी वजह से मैं ये नहीं कर पाया, अनाउंस नहीं कर पाया. सो इस वीडियो में आई विल बी अनाउंसिंग द गिव अवे एंड ऑल्सो आई विल बी डूइंग अ अनबॉक्सिंग. नाउ फर्स्ट लेट्स गेट बैक टू द अनबॉक्सिंग पार्ट. अब अनबॉक्सिंग किस चीज़ की है बेसिकली मैं 8 तारीख को जब यहाँ गया था, बॉम्बे गया था, जो इससे पिछले वाला वीडियो था जो बॉम्बे ट्रैवलिंग वीडियो था, उसमें जब मैं वहाँ पे था तो आई गॉट अ मैसेज एंड आई गॉट अ कॉल फ्रॉम मम्मा दैट एक पार्सल आया है, पैकेज आया है घर पे. अब आई डिडंट हैव एनी आइडिया कि किसका पार्सल था किसका, क्योंकि मैंने कुछ ऑर्डर नहीं किया था. एंड देन आई गॉट टू नो दैट वायरल फिजन हैड सेंट मी अ कैंपस फर्स्ट वेलकम किट एंड दिस इज़ हाउ इट लुक्स. First of all, thank you so much VA for sending this and I'm gonna unbox it here in front of you people. इसके अंदर क्या क्या चीज़, इसके अंदर एक्चुअली बहुत कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो मुझे चाहिए थी एंड वो मुझे मिल गई इसमें से. अब मैंने ऑलरेडी इस बॉक्स को अनबॉक्स कर लिया था पहले, जिस दिन वो आया था उसी दिन मैंने अनबॉक्स कर लिया था बिकॉज आई डिडंट नो कि किसने भेजा है, कहाँ से आया है. सो आई एम गोना अनबॉक्स इट इन फ्रंट ऑफ यू पीपल ऑल्सो. सो दिस इज़ हाउ द बॉक्स लुक्स. इट्स लाइक अ ब्लैक बॉक्स. आई लव ब्लैक कलर बाय द वे. So let's just open the box. Okay, yeah. Firstly इसके अंदर है represent viral fission represent की एक cap. Have a look at this. Okay, yeah. This is a good cap. White color की है and I'm liking it. I don't really wear caps usually, but this actually looks good. Yeah, I should start wearing caps. So this is the first thing that came into it. The second thing is a pouch, एक waist pouch जो आता है ना. I also wanted this one. I used to watch in a lot of videos of influencers कि वो लोग जो waist पे pouch पहनते हैं ना, तो it kind of used to look good. So even I also wanted one and now I have one. Thank you so much VA once again. So this is how it looks. Okay, yeah, अब focus हुआ. हाँ, so we can wear it anyhow. इसको आप अपने वेस्ट पे पहन सकते हो या यू कैन वेयर इट दिस वे ऑल्सो. आई एम गोना वेयर इट दिस वे. इसमें फ़ोन वॉलेट आप आराम से डाल सकते हो. सो दिस लुक्स गुड. एक बार फिर देख लो. या सो दिस वॉज द सेकेंड थिंग. आई जस्ट वेयर इट. वेट. या द थर्ड थिंग इज़ अ ब्लैक हैंकरचिफ. आई गेस इट्स अ हैंकरचिफ. या इट्स अ हैंकरचिफ विथ द ब्रांडिंग ऑफ VF over here. देख लो एक बार अच्छे से. या सो दिस इज़ वन ब्लैक हैंकरचिफ. आई लव ब्लैक एंड ब्लैक कलर का आया है. आई टोटली लाइक इट. ये है थर्ड चीज़. एंड द लास्ट थिंग इन द बॉक्स इज़ सम कन्फेटीज एंड ऑल्सो वन ब्लैक मास्क. मैंने अभी तक ओपन नहीं किया था, मतलब मैंने बॉक्स ओपन कर लिया था बट बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें थी वो मैंने अभी तक ओपन नहीं किया था. सो this is the black mask and quality is pretty good. Fits perfectly. Yeah, represent. It looks good. अगर मैं सबको जैसे ये कर लूँ तो I look good in it. Nice. Okay, yeah. So thank you so much VF for sending this welcome kit and I'm very excited to work with you all. This is not a paid promotion video. This is just like my review to the welcome kit that they sent me and I love it. Thank you so much VF. Okay, yeah. Now we'll get to the next part which is the giveaway part. Now giveaway मुझे 500 सब्सक्राइबर्स पे करना था जैसे मैंने बताया but I couldn't do it. But ये वाला जो giveaway है ये mainly आर्मीज़ के लिए है. This is like one of the biggest giveaways that I am doing. ये मेरा फर्स्ट गिव अवे है बाय द वे बट ऑल्सो माई बिगेस्ट गिव अवे. ये मेरा पहला ही गिव अवे इतना बड़ा होगा. सो यू ऑल कैन इमेजिन आगे जो 1000 सब्स पे जो गिव अवे होने वाले हैं वो कितने बड़े होंगे. सो लेट्स जस्ट रिवील व्हाट आई एम गिविंग अवे दिस टाइम और द फर्स्ट टाइम एंड इट्स ऑफ कोर्स द आर्मी बॉम्ब.
नॉट माइन ओके, ये वाला मेरा आर्मी बॉम्ब है, बट आई एम गोना गिव यू ऑल अ न्यू आर्मी बॉम्ब. नाउ देयर विल बी ओनली वन विनर, एक विनर होगा. रूल्स आर प्रिटी सिंपल. एक्चुअली मैंने डिसाइड किया था कि मैं रैंडमली चूज़ करूँगा कोई भी एक आर्मी को, बट वो क्या हो जाएगा, पार्शलिटी हो जाएगी. यू नो, इफ़ आई चूज़ वन सिंगल आर्मी एंड अगर वो मेरी फ्रेंड निकला या निकली तो ऐसा हो जाएगा दैट मैंने पार्शलिटी कर दी. शी वॉज और ही वॉज माई फ्रेंड एंड मैंने उसी को दे दिया. सो आई डेंट वॉन्ट इट टू हैपन इट दैट वे. So what I'm gonna do is I'm gonna do the giveaway in two parts. You people have to take part in both the ways, okay? Instagram पे भी participate करना पड़ेगा, YouTube पे भी participate करना पड़ेगा. The rules are pretty simple. Instagram के जो rules है वो मैं एक पोस्ट करने वाला हूँ, उसके अंदर उसके कैप्शन में सब कुछ रूल्स उसमें मेंशन होंगे. YouTube पे जो रूल्स होने वाले हैं वो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, सो यू पीपल कैन चेक इट. Well, basically the rules are very simple. You just need to comment down what is your favorite memory about BTS, how BTS inspired you. जो सबसे अच्छा कमेंट लगेगा वो मैं चूज़ करूँगा. एंड ऑल्सो इंस्टाग्राम पे रूल्स थोड़े अलग होंगे. एंड द मेन जो सबसे बड़ा रूल है वो है दैट आई वॉन्ट एटलीस्ट 800 सब्सक्राइबर्स टिल एटलीस्ट, ओके, एटलीस्ट वो 1000 भी जा सकते हैं. आई एम टारगेटिंग 1000 सब्सक्राइबर्स तो चाहिए, बट अगर 800 सब्सक्राइबर्स भी हो गए टिल 30th दिसंबर, क्योंकि 30th दिसंबर को मैं इस आर्मी बॉम्ब का जो गिव अवे है इसका विनर अनाउंस करूँगा. सो 30th तक आई नीड एटलीस्ट 800 सब्सक्राइबर्स और मैक्स 1000 सब्सक्राइबर्स. अगर 800 नहीं भी होते हैं सो एटलीस्ट 700 तक भी चले जाना चाहिए. यू पीपल हैव टू डू इट एनी हाउ बिकॉज दिस इज़ नॉट अ स्मॉल थिंग, ओके. आई एम गिविंग अवे दिस वन, नॉट दिस वन, बेसिकली ये मेरा वाला है, मैं नया वाला गिव अवे करूँगा. सो इफ़ यू पीपल वांट टू विन दी आर्मी बॉम्ब, मैप ऑफ द सोल स्पेशल एडिशन आर्मी बॉम्ब, यू पीपल हैव टू टेक पार्ट इन टू इट. I decided to go with the random choosing one, but no, random choosing में वो partiality हो जाएगी. So that's the reason I will be choosing on efforts. You people have to show efforts and genuine efforts डालो. There isn't something like हाँ बस इस giveaway के लिए करना है. If you people like the content तो ही you people take part in the giveaway, or else it's totally fine. I will be doing much more giveaways. Also one more thing, अगर आप इस giveaway में हार जाते हो, अगर, क्योंकि ऑफ कोर्स इट्स जस्ट वन आर्मी बॉम्ब एंड अ लॉट ऑफ आर्मीज आर गोना टेक पार्ट इनटू इट. अगर आप हार जाते हो इस गिवअवे में सो प्लीज़ डोंट गेट डिसहार्टेंड. और भी के पॉप गिवअवेज होने वाले हैं. दे विल बी ईदर ऑफिशियल मर्च, दे विल बी अनऑफिशियल मर्च, एल्बम्स होंगे. सो आगे बहुत सारे गिवअवेज होने वाले हैं, सो उसमें भी यू कैन टेक पार्ट. इस बार तो आई एम डूइंग जस्ट वन गिवअवे, वन आर्मी बॉम्ब. आगे जाने के बाद में इफ़ आई ग्रो मोर, तो आई माइट डू गिव अवेज ऑफ मोर आर्मी बॉम्ब्स और मोर एल्बम्स टुगेदर. बट उसके लिए टाइम है, ग्रोथ के लिए टाइम है. दैट्स द रीज़न आई वांट यू पीपल टू सब्सक्राइब टू माय चैनल. इस वीडियो को जितना हो सके उतनी आर्मीज़ के साथ शेयर करो, जितनी हो सके उतने लोगों के साथ शेयर करो, बिकॉज आई वॉन्ट अ लॉट ऑफ पीपल टू टेक पार्ट इन टू इट. बिकॉज दिस इज़ नॉट अ स्मॉल थिंग, ओके. लाइक एन आर्मी बॉम्ब गिव अवे इज़ नॉट अ स्मॉल थिंग, एटलीस्ट नॉट इन इंडिया. सो I want at least 800 subscribers or 1000 subscribers. It totally depends on you people. Instagram के रूल्स थोड़े बहुत अलग होंगे, इट माइट डिफर. सो ये वीडियो देखने के बाद में गो टू माई इंस्टाग्राम, वहाँ पे यू पीपल नो माई इंस्टाग्राम, वहाँ पे जाओ. वहाँ पे जाने के बाद में जो पोस्ट है उसके रूल्स देखो एंड स्टार्ट पार्टिसिपेटिंग, बिकॉज यू पीपल हैव अराउंड, आज क्या है 17, आई एम अपलोडिंग दिस वीडियो ऑन 17, राइट. सो यू पीपल हैव अराउंड 13 days में you people have to make it up to 800 subscribers and also take part in both of the things, okay. विनर कैसे चूज़ किया जाएगा? विनर हैव टू फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम. ही और शी शुड बी अ सब्सक्राइबर ऑफ माई चैनल एंड ऑल्सो आई विल बी रीडिंग देयर कमेंट्स एंड देयर एफर्ट्स इन दी पोस्ट एंड ऑल्सो इन दी यूट्यूब वीडियो. सो ये जो गिव अवे है ये दोनों प्लेटफॉर्म पे है, ये यूट्यूब पे भी है, ये इंस्टाग्राम पे भी है. सो जिसने सबसे ज़्यादा अच्छे एफर्ट्स डाले, जिसने सबसे ज़्यादा इसमें मेहनत की, उसको यहाँ भी वो मिल जाएगा. I am very excited to do this giveaway. I actually plan to do a giveaway album, but नहीं, जब मैं BTS कैफे गया था तो वहाँ का क्रेज़ ही अलग था, seeing the army bomb. So I am doing this giveaway for the army bomb for you armies, and I just love you all. I totally love you all because it feels like a family. Army एक family है. And by the way, जिस दिन मैं giveaway अनाउंस करने वाला हूँ उस दिन I'll be at the BTS कैफे. मैं वहाँ पे जो वीडियो शूट करूँगा उसी में मैं आर्मी बॉम्ब का विनर, गिवअवे का विनर अनाउंस करने वाला हूँ. सो यू पीपल बेटर गेट टू वर्क. जितने एफर्ट्स डाल सकते हो उतने एफर्ट्स डालो.
शो योर एंथुजियाज्म एंड विन इट. नॉट दिस वन, ऑफ कोर्स विन द न्यू वन. एक पूरा नया आएगा आपके पास में. सो बाकी का जो भी जो रूल्स है वो सब मैं डाल दूंगा, एंड जो भी प्रोसेस होगा वो सब मैं आपसे शेयर करता रहूँगा. सो if you people like this video, I know this was a very short video. If you people like this video, make sure to leave a like on the like button. सब्सक्राइब करो चैनल को, और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो. जितनी आर्मीज तक पहुंचा सकते हो उतनी आर्मीज तक शेयर करो. आई वांट अ लॉट ऑफ आर्मीज टू टेक पार्ट इनटू इट, एंड आई मीट यू ऑल इन द नेक्स्ट वीडियो. सो दिस इज फैजान साइनिंग ऑफ फ्रॉम फैजान नवा. सी या.